जा बेटा मार्केट से दाल ले आ। कौन सी लानी है? उड़द छिलका और मूंगी धुली। क्या? उड़द छिलका और मूंगी धुली। मम्मी मेरे को हिंदी आते, मैं चाइनीज में बात मत करो। उड़द छिलका और मूंगी धुली याद से लेके आइयो। जिस दाल का नाम इतना टट्टी हो वो तो बनने के बाद गोबर ही बन जाएगी। पर मम्मी जो पैसे बच जाएंगे उससे मैं चटमोला नाइस और चांद सितारे ले लूं। मूंगी धुली उड़द साबुत, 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 मूंगी धुली उड़द साबुत। ओल भाई क्या हाल है? बलिया भाई, कल सिंचन का एपिसोड देखा? नैने को दीदी का पक्का लफड़ा चल रहा है, सिंचन का कटेगा। चलो ओके, बाद में मिलता हूँ। लुंगी में खेला, मूंगी लुंगी में खेला। महाल जो भी क्या नाम था? हाँ छोड़ो, क्या चाहिए? बोलो बेटा क्या चाहिए? बोलो बेटा, अरे बोल। आपकी बेटी का हाथ। बेटे, ओ बेटा मौज कर दे।